हाय गाइस, वेलकम टू माय चैनल। और मैंने आपको फेक वर्सेस ओरिजिनल का जो सीरीज़ है, एक वीडियो उसकी आ चुकी है और ये सेकंड वीडियो है। इसमें मैं आपको इसका आउटपुट सुनाने वाला हूँ। और ये है 350 वाट A352 HI। और ये भी वही है, बट दोनों में डिफरेंस है। और मैंने सुना, मुझे बहुत ज़्यादा कुछ डिफरेंस ज़्यादा लगा नहीं, बट है थोड़ा सा ट्रेबल में और बेस में थोड़ा डिफरेंस है, और क्लियरिटी में भी थोड़ा सा डिफरेंस है साउंड में। तो वो चीज़ आप खुद भी सुनिए और देखिए कैसे क्या है। यही है, ये तो डिब्बा है। मैं आपको अब साउंड सुनाने वाला हूँ। और सब्सक्राइब करो यार, थोड़ा सा सपोर्ट करो। थोड़ा मेहनत कर रहे हैं तो थोड़ा सा सपोर्ट करोगे तो अच्छा लगेगा हमें भी। वीडियो बनाएंगे और अच्छी अच्छी वीडियो आएगी आप लोगों के लिए। तो मैं आपको आउटपुट सुना दे रहा हूँ। ओके, चलिए आउटपुट सुनते हैं। अब मैं आपको फेक वर्सेस ओरिजिनल स्पीकर्स का आउटपुट सुनाने वाला हूँ। तो मैं पहले आपको दोनों का सुनाने वाला हूँ। पहले आप दोनों का सुनिए, साथ में कैसा लगता है। अब पहले आप फेक का सुनिए, फिर आपको ओरिजिनल का सुनाते हैं। ये है फेक का साउंड। अब मैं आपको ओरिजिनल का आउटपुट सुनाता हूँ। अब दोनों का मिक्स सुनिए फिर से एक बार। बस डिफरेंस इतना आ रहा है कि जो ओरिजिनल है उसमें बेस ज़्यादा है, और जो फेक है उसमें हल्का सा ट्रिपल ज़्यादा हुआ है। तो ट्यूटर की आवाज़ टाइप की, छनकार टाइप की आवाज़ ज़्यादा है थोड़ी सी। वो आपको बहुत माइनर में पता चलेगा, आप ध्यान से सुनेंगे तब।
थैंक यू।